गुड इवनिंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. सो नाउ वी हैव रीच्ड अ वेरी क्रूशियल पीरियड. नाउ दिस पीरियड इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर कैंडिडेट्स टू कन्वर्ट देयर सक्सेस इनटू प्री एग्जामिनेशन इनटू जॉब. नाउ इफ यू विल फाइंड देयर आर मेनी कैंडिडेट्स दोज आर सेइंग सर वी आर एबल टू क्लियर प्री many times but we fail in mains. There are candidates those qualify in main but they are not able to clear the interview. Now how to convert this success into ultimate success, that is job? This is very crucial thing, and many candidates they lose this opportunity on account of non-availability of proper guidance. Because right advice at right time can help you to convert this golden opportunity into a real opportunity. Now, next few days are very, very crucial for you. If you are working and if you can afford to take the leaves, take leave. If you are not able to take leave, try to find out maximum possible time for focusing study on the exam that is already in pipeline. And if you are unemployed, then you have adequate time. Say you have cleared both the officer level exam. Then my advice will be to focus on IBPS PO preparation. That will ultimately take care of IBPS RRB PO preparation. But if you have cleared either of these two, then follow the advice given in videos meant for that I am posting on alternate day basis. The video link of these both playlists I will place in the description column of this video to help you. So if you have cleared the IBPS PO, follow the advice given in those videos. If you have cleared the IBPS RRB officer, follow the advice given in that video. But you must be focused on the exam that is coming your way. That means don't distribute your energies to other exams during these days. First, you should focus to prepare for mains of these two examinations because you have already taken a one step ahead. Usually what happens is still some candidates may be in confusion whether to continue with the preparation of banking or to focus on railway or to go for SSC or for any other examination. And ultimately they lose all the examinations. So this is the time if you have cleared one phase, give your 100% to phase two. And for phase two, the most crucial is use of three deadly weapons that I have suggested. Good mock test, link is available in description and comment column. Without hesitation, you should subscribe to this mock test. You may be having any mock test with you. Just subscribe the mock test suggested by me and see the change in you. Second, use of current affairs source that I have suggested to you. Link is available in description column. Visit that website. Take July to December plan. Visit the app. Link is available on the same link. Take the 2021 plan. Use the code AA03 and get 10% discount. Read from current affairs source. And the third important thing is watching banking, financial and economic awareness videos. So if you give 100% to mains now, do and die. It is only a matter of 15 to 20 days now.
for RRB officer exam is on 30th. Already 15th is over. Just 14 days are in between. IBPS PO main is on 4th. Hardly 15 plus 3, 18 days are there. Give 100% in this 14 to 18%. Road I am showing. Follow that path. See change in yourself. And taste success. So God bless you all. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. अब आप प्री पास कर चुके हैं, आप में से कुछ लोग एक एग्जाम और कुछ दोनों. कुछ लोगों का IBPS RRB ऑफिसर हुआ है, कुछ का PO हुआ है, कुछ के दोनों हुए हैं. और देखने में ऐसा आया पिछले कई सालों से, और आप लोग भी कई लोग जिक्र करते हैं कि सर प्री हो जाता है, मेन नहीं होता, क्या करें. और उसका मुख्य कारण ये होता है कि इस स्टेज को आने के बाद हम कई बार अपना 100% नहीं दे पाते मेंस के लिए, जो निहायत जरूरी है. कई बार हम कंफ्यूजन में भी रहते हैं. तो इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कैसे हम इस प्री की सक्सेस को अल्टीमेटली जॉब में बदल सकते हैं. अगर आपके दोनों एग्जाम क्लियर हुए तो आपने IBPS PO की तैयारी करनी है. अल्टीमेटली उसमें RRB ऑफिसर की तैयारी ऑटोमेटिक हो जाएगी. और जिनका आइदर ऑफ द एग्जाम क्लियर हुआ है तो नेचुरल है वो उसी एग्जाम को फोकस करेंगे. डेली में एक एग्जाम को फोकस करते हुए मॉर्निंग में वीडियो डाल रहा हूं, उसमें आपको डायरेक्शन दे रहा हूं कि किस डायरेक्शन में आपने तैयारी करनी है. उस वीडियो को आप जरूर देखें. दैट मीन्स अगर आप IBPS PO की तैयारी कर रहे हैं तो उसकी भी वीडियो है. IBPS RRB ऑफिसर की आप कर रहे हैं उसकी भी वीडियो है. इन प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं रेडी यूज के लिए. तो अगर इसमें से आपने दोनों एग्जाम क्रैक कर लिए हैं तो भी आप ये वीडियोस देखिए, और आइदर ऑफ द एग्जाम क्लियर किया है तो भी ये वीडियो देखिए, और जो उसमें रास्ता सुझाया है उसको इस्तेमाल करें. अगर आप वर्किंग है कहीं पर भी तो छुट्टी लीजिए. छुट्टी नहीं मिलती है तो देखिए कैसे अधिक से अधिक टाइम दे सकते हैं. काफी लोग हैं जो वर्किंग होते हैं और वो हाफ हार्टेड इसकी तैयारी करते हैं, फिर कहते हैं सर मेरा पास नहीं हुआ. क्योंकि आपको फुल फ्लैश 100% देना है अगर आपको इस मौके को हाथ से नहीं जाने देना. इसी तरह जो अनएम्प्लॉयड है वो फुल टाइम दे सकते हैं. मान लीजिए और भी एग्जाम्स आप तैयार कर रहे हैं तो अभी आप एक या दो एग्जाम पे फोकस करिए. जहां पर एक कदम आगे पहुंच चुके हैं पहले उसी पे फोकस करिए. दूसरे एग्जाम्स की तैयारी को आप थोड़ा पीछे डाल दीजिए. ठीक है, अब मान लीजिए आपके पांचों एग्जाम पास होने की उम्मीद है प्री की, तो पांचों की एक साथ तैयारी नहीं कर सकते आप मेन की. तो अभी जो क्लियर हो चुके हैं पहले उसी पे दम लगाइए. अब RRB ऑफिसर में आपके पास 14 दिन है. 15 तारीख तो आज हो ही गई, 30 को एग्जाम है. 4 तारीख को IBPS PO का एग्जाम है. 18 दिन लगा लीजिए. ये 14 और 18 दिन एक्सक्लूसिव आप लगा दीजिए इसको, ताकि औरों से आगे निकल जाएं. क्योंकि मेन एग्जाम का क्या है कि जो आपके नंबर आएंगे मेन के अंदर, खाली क्लियर करना जरूरी नहीं है, वो नंबर भी आपको इतने चाहिए कि इंटरव्यू मिला के आप ओवरऑल मेरिट में आ सके. जो लोग इंटरव्यू के बाद सेलेक्ट नहीं होते उनका कारण क्या होता है, प्री भी पास हो गया, मेन भी पास हो गया, मगर मेन उन्होंने बॉर्डर लाइन पे पास कर लिया. अब इंटरव्यू में ज्यादा नंबर आए नहीं मान लो, तो फिर मेरिट में नहीं आ पाता. क्योंकि अगर किसी कोई मेन बॉर्डर लाइन पे पास करता है तो उसको इंटरव्यू में बहुत ज्यादा नंबर चाहिए. तो इसलिए अभी अगर हम मेन में ही नंबर बढ़ा लें अपने तो हम आगे निकल सकते हैं. 3 डेडली वेपन मैंने आपको सजेस्ट किए हैं, वो इस समय बेफिक्र होके आप ले लीजिए. कई लोग हेजिटेट कर जाते हैं कि भाई मेरे पास तो है, अब क्या जरूरत है सर की बात मानने की. ये बिल्कुल भी आप मत करिए ऐसा. आप इस बात को मानिए जो आपको मैं बात बता रहा हूं, अनुभव के आधार पर बता रहा हूं, और हजारों बच्चों को इससे फायदा हुआ है. आपको जरूर होगा. मॉक टेस्ट मैंने जो सजेस्ट किया है उसको जरूर सब्सक्राइब कर लें यदि अभी तक नहीं किया. कोई भी आपके पास मॉक टेस्ट है उसको होने दीजिए, उसके अलावा इसको लीजिए और देखिए अपने में परिवर्तन.
लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, उससे वहां से लिंक को यूज करके आप सब्सक्राइब कर लीजिए। दूसरा, करंट अफेयर का मैंने आपको बेहतरीन सोर्स बता दिया है, इसमें जुलाई 20 से दिसंबर 20 का प्लान ले लीजिए और 2021 का प्लान ले लीजिए। जुलाई 20 से दिसंबर 20 का आपको मिलेगा वेबसाइट पे ही, और जो 2021 का मिलेगा इनकी ऐप के अंदर, और दोनों में आप कूपन कोड यूज कर लीजिए AA03, इससे आपको 10% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। और उसके बाद बैंकिंग अवेयरनेस की वीडियो की प्लेलिस्ट पूरी देख डालिए, ये काम जरूर कर लीजिए, आपको फायदा होगा और बिल्कुल भी इसके अंदर कोताही ना बरते हैं। अब जो लोग नहीं कामयाब हो पाते वो क्या होता है, थोड़ा कैजुअल हो जाते हैं, एक स्टेज आने के बाद सेलिब्रेशन मोड में चले जाते हैं। रियल सेलिब्रेशन है जब आप फाइनल सेलेक्ट हो जाएंगे, जॉब मिल जाएगी। अभी भी आपका कंपटीशन बहुत जबरदस्त है, क्योंकि 10 में से एक में आना है अल्टीमेटली आपने। कुछ लोग पूछते हैं सर इंटरव्यू की क्या रेशियो होगी, 4:10, इस 10 में से 4 लोग अगले स्टेप पे जाएंगे। इन 4 में आना भी बहुत मुश्किल होता है क्योंकि सारे इक्वल हैं, फिर उन 4 में से एक में आना भी मुश्किल होता है, सारे इक्वल हैं। तो जो एक प्लांड वे में आगे बढ़ जाएगा वो आगे निकल जाएगा। गॉड ब्लेस यू ऑल।